गिव्स फ्री एनर्जी, gives free energy is denoted by capital G. It's a state function, so it depends on initial and final states only. It's an extensive property. That means if the number of moles changes, then G will also change. The SI unit of G is joules. Because it's a form of energy, so the SI unit is going to be joules. Change in Gibbs energy is delta G, because delta indicates change. Okay, now what is the significance of delta G? Delta G is used to predict or analyze the spontaneity of a process. That means if I want to find out whether a process is spontaneous, for example, if it's a chemical reaction, then I should be able to figure out if that reaction is happening at that temperature on its own or not, whether it's a spontaneous reaction or not. So if it is a spontaneous reaction, then it will happen on its own. If it is a non-spontaneous reaction, it will not happen on its own. So delta G will tell me whether the reaction is spontaneous or not. Now, what is the advantage of delta G over delta S? That is what we are going to understand. So delta S was change in entropy. Now, if you remember, when we were discussing the delta S system and delta S surroundings, we talked about spontaneity there also, and then we set out for any spontaneous process, delta S system plus delta S surroundings is greater than 0. That means if I want to analyze the spontaneity of our process, I need to find out both delta S system as well as delta S surroundings. I cannot take any decision just on the basis of delta S of system. I cannot say that if delta S system is so and so, then the process is spontaneous. I cannot. Why? Because I need to know the delta S total. And delta S total is given by delta S system plus delta S surroundings. Once I know the total value of delta S, then I can figure out that is then I can assess the spontaneity. So if delta S total is positive, then only I can say that the process is spontaneous. So if delta S system plus delta S surroundings is positive, then I can say that the system is undergoing a spontaneous process. So if the system has to undergo a spontaneous process, that means the total delta S will be positive. That is delta S system plus delta S surroundings. But now we are analyzing only the system. So delta G is only used for the system. We need not do any calculations for the surroundings. That is the advantage of using delta G. That means if I just focus on my system, if I just calculate the delta G of system, I can easily understand whether the process is spontaneous or not. I need not carry out any calculation for the surroundings. I need not carry out any calculation for the surroundings. Okay. So, what is this delta G? How will we assess spontaneity based on the delta G value? So let's see how to analyze the process. If we calculate delta G of system, it is sufficient for us to understand spontaneity. So in the MCQ, they may ask, which parameter is sufficient
to analyze spontaneity. So we will say that delta G. Delta G alone is sufficient. Just if we know the value of delta G, we can understand whether the process is spontaneous or not. We can easily figure out. And again, I repeat, it is only for the system. We are not doing anything for surroundings. We are not calculating any parameter here for surroundings. We are just calculating the delta G of system. So no calculation for surroundings is required for analyzing spontaneity. Now let's understand delta G, the important points that are related to delta G. Now delta G is negative for a spontaneous process. So if there is any process that takes place spontaneously, delta G will be negative for that process. That means the system will have a negative value of delta G. If delta G is positive, that means the process is non-spontaneous. So if delta G is negative, we can easily say that the process is spontaneous. If delta G is positive, then we'll say that the process is non-spontaneous. If delta G is equal to zero, then the system is at equilibrium. For example, if there's a phase change, like if there's a transition from solid to the liquid phase at the melting point, we will say that delta G is equal to zero, because at the melting point, both the solid as well as the liquid states coexist. That is, they exist at the same time. So you will say that delta G is equal to zero for a process which is at equilibrium. It could be a chemical equilibrium or it could be a phase change. What is the meaning of a chemical equilibrium? Chemical equilibrium means if I have a reaction, let's say I have this reaction. For example, this is a reaction. Now, when the reaction starts, it will start proceeding. But after a certain point of time, it will come to a state of equilibrium, because the forward reaction as well as the backward reaction will keep happening at the same time with the same speed. Means what? Means the rate at which the forward reaction happens is equal to the rate at which the backward reaction happens. Such a condition is called chemical equilibrium. And so you won't find any change in concentrations of reactants and products once equilibrium is achieved. So once there is equilibrium, we can say that no change in concentration takes place, no change in pressure takes place. That is why we say that the system is in equilibrium. So whenever there is no net change in any value, then it is equilibrium. So for such a case, I will say that delta G is equal to zero, because at equilibrium, no further change is taking place. There is no change in temperature, there is no change in pressure, there is no change in concentration of any reactant or product. So this is an example of a chemical equilibrium where a reaction took place. A physical equilibrium is what? Physical equilibrium is this, that is phase change. If I have this process, and if I say that the pressure is 1 atm and temperature is equal to 0 degrees Celsius, this is called melting point. That 0 degrees Celsius is called melting point. Why? Because the solid and liquid phase, both the phases exist at the same time at this temperature, and the pressure is 1 atm because it is atmospheric pressure, and at this particular pressure, the melting point is a fixed value. So it is a fixed temperature at which melting happens. Also, during melting, the temperature does not change. That means the temperature will remain 0 degrees Celsius when the melting happens. No change in temperature will take place. So if I ask you, what is the value of delta G at this particular point,
that is, if melting happens at 0 degree Celsius, then what is the value of delta G? Then we will say that delta G is equal to 0. So delta G will be equal to 0 at this point, that is at melting point. But now, if I take this situation, let's say I have a cube of ice. I have a cube of ice and I keep that ice in an environment of 10 degrees Celsius. Now the temperature is 10 degrees Celsius. Now what will happen to delta G? Look at the temperature and then decide. बढ़ेगा क्या होगा डेल्टा जी पॉजिटिव होगा डेल्टा जी इज नॉट जीरो जीरो तो तब होता है जब इक्विलिब्रियम होता है यानी सॉलिड और लिक्विड बोथ एग्जिस्ट एट द सेम टेंपरेचर आई मीन एट द मेल्टिंग पॉइंट वी कैन से दैट डेल्टा जी इज जीरो बट नाउ डेल्टा जी इज नॉट जीरो दैट मच इज फॉर श्योर व्हाई बिकॉज नाउ इट इज नॉट एन इक्विलिब्रियम अभी ऐसा नहीं है कि दोनों ही आपका सॉलिड टू लिक्विड भी हो रहा है लिक्विड टू सॉलिड भी बन रहा है अभी ऐसा नहीं होगा अभी क्या होगा 10 डिग्री सेल्सियस पे मेल्टिंग होगा ना राइट अभी भी मेल्टिंग तो होगा इट इज स्पोंटेनियस प्रोसेस हो जाएगा बट इट्स अ स्पोंटेनियस प्रोसेस नेगेटिव हो जाएगा बिकॉज़ द टेंपरेचर इज मच हायर देन 0 डिग्री सेल्सियस सिंस द टेंपरेचर इज मच हायर देन 0 डिग्री सेल्सियस तो 10 डिग्री सेल्सियस पे मेल्टिंग तो आसानी से हो जाएगा कुछ करना ही नहीं पड़ेगा आप टेंपरेचर को एनवायरनमेंट को आपने 10 डिग्री सेल्सियस कर दिया तो इमीडिएटली आपने जब आइस के क्यूब को रखा है 10 डिग्री सेल्सियस के एनवायरनमेंट में immediately it will get converted to water. That means it is a spontaneous process at 10 degrees Celsius. And hence, delta G will be negative. Delta G will be negative. Sir, it's free energy. Kya hoti hai? Right. So it's a measure of spontaneity. The change in delta G is a measure of spontaneity. For example, abhi main aapko bata raha hu. अगर ऐसा है इफ आई से दैट आई हैव अ सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी लेट्स से आई गिव अ डिफरेंट एग्जांपल लेट अस नॉट टॉक इन टर्म्स ऑफ केमिस्ट्री लेट अस टॉक इन टर्म्स ऑफ अ ह्यूमन बीइंग इट विल बी इजीयर फॉर यू टू अंडरस्टैंड ऐसी एनालॉजी एक बता रहा हूं अगर मानो एक इंसान के पास 100 यूनिट्स ऑफ एनर्जी है ठीक है 100 यूनिट्स ऑफ एनर्जी एक इंसान के अंदर है अभी वो इंसान क्या करेगा कि इसमें से बोलेगा कि 100 यूनिट्स ऑफ अवेलेबल एनर्जी अगर मेरे पास है इस 100 यूनिट्स ऑफ अवेलेबल एनर्जी में से इफ आई डू एनीथिंग व्हिच मेक्स मी हैप्पी देन आई विल गेट अ लोअर वैल्यू ऑफ एनर्जी मतलब क्या अगर उसको कुछ ऐसी चीज करनी है जिससे वो बहुत खुश हो रहा है फॉर एग्जाम्पल अगर वो बोल रहा है कि हाँ आई वॉन्ट टू डांस फॉर वन आवर एंड इफ ही इज डूइंग इट एट विल देयर इज नो कंपल्शन नोबडी इज फोर्सिंग हिम टू प्रैक्टिस वो खुद से एक घंटा टाइम निकाल के प्रैक्टिस कर रहा है डांस का बिकॉज ही इज वेरी फॉन्ड ऑफ इट उसको करना है तो वो ये बोलेगा कि इट्स अ स्पॉन्टेनियस प्रोसेस व्हाई बिकॉज इट इज ही दैट पर्सन इज डांसिंग ऑन हिज ओन वो अपने आप ही करेगा बेटा जो उसको करना है तो अभी वो अगर कर रहा है अपने आप विदाउट एनी एक्सटर्नल मोटिवेशन और विदाउट एनी एक्सटर्नल फोर्स दैट इज एनी काइंड ऑफ कोर्शन तो वो क्या बोलेगा कि आफ्टर वन आवर भले ही मेरी एनर्जी कम हो रही हो ओके बट अभी जो डांस करके जो खुशी मिली है उसको वो खुशी उसके लिए ज्यादा है बिकॉज उसको पसंद है तो अभी मैं अगर बोलूं कि 100 यूनिट्स ऑफ फ्री एनर्जी उसके पास था बिफोर डांसिंग 100 units of available energy या free energy for dancing before dancing उसके पास था after dancing let's say his energy free energy available is 40 units after the dance वो क्या बोल रहा है
कि 40 यूनिट्स ऑफ फ्री एनर्जी अभी भी उस इंसान के अंदर है. तो मतलब क्या हुआ, कैन आई से दैट डेल्टा जी इज नेगेटिव 40 माइनस 100, सो दिस इज इक्वल टू माइनस 60. दिस मीन्स that because he has undergone a spontaneous process, because he has danced for 1 hour, now his free energy has decreased and now the value of free energy is 40. Yani jo 60 units ka difference aa raha hai free energy mein, wo uska kya hai, change in free energy. That change in available energy has occurred because he wanted to do something which made him happy. To ye aisa hi samjho कि सिस्टम का भी यही है, जो प्रोसेस है वो प्रोसेस को अगर कुछ स्पॉन्टेनियस चीज करेगा वो, तो ऑटोमेटिकली उसका एनर्जी, फ्री एनर्जी कम हो जाएगा और उसके बाद जो डिफरेंस है उस डिफरेंस से वो उस बोलते ना वो रिच हो जाएगा. रिच होने का मतलब क्या है सर, फ्री एनर्जी और एनर्जी में क्या डिफरेंस? हाँ वही बोल रहा हूँ, डिफरेंस ये है कि वो एनर्जी किसी काम के आ सकता है. मतलब क्या, इट इज गोइंग टू बी यूज्ड फॉर सम वर्क. आई रिपीट, डेल्टा जी अगर नेगेटिव है, जैसे यहाँ पे है माइनस 60, तो डेल्टा जी अगर माइनस है जैसे यहाँ पे है, तो आई कैन से दैट द सिस्टम इज केपेबल ऑफ डूइंग 60 यूनिट्स ऑफ वर्क. मतलब ये कोई एक्सपेंशन या कंप्रेशन वाला वर्क नहीं है, ये वर्क है उसके अंदर कैपेसिटी है कि ये 60 यूनिट्स का वर्क मुझे दे सकता है, यानी मैं उससे काम करवा सकता हूँ. इट कुड बी मे बी इलेक्ट्रिकल वर्क और इट कुड बी सम मैकेनिकल वर्क. It is not expansion or compression work. P delta V वाला work नहीं है ये. ये समझ के रखो पहले. P delta V वाला work से कोई connection नहीं है इसका. ये work जो है, ये work उसके अंदर छुपा हुआ work है, ऐसा बोल सकते हैं. मतलब उस system से आप काम करवा सकते हो. कितना काम करवा सकते हो? Maximum 60 units का. Okay. तो मतलब in short मैं ऐसा समझ सकता हूँ. ऐसे में समझ, और एक एग्जांपल बेटर वे ऑफ एक्सप्लेन टू यू इज दैट, अगर मेरे पास 50 चॉकलेट्स हैं, टोटल 50 चॉकलेट्स, और 50 चॉकलेट्स में से मैंने 30 चॉकलेट्स रख दिए अपने पास, 30 चॉकलेट्स, 30 चॉकलेट्स मैंने अपने पास रख दिए और बाकी 20 चॉकलेट्स मैंने किसी को डिस्ट्रीब्यूट कर दिए, कुछ बच्चों को मानो दे दिया, ऐसे कुछ छोटे बच्चों को. That means, what can I say? I can say that, जो मैंने 20 चॉकलेट्स बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, that final 20 चॉकलेट्स is the value of final number of chocolates. Initially I had 50 chocolates, so that means, जो 30 चॉकलेट्स है, ये negative 30 का मतलब क्या हुआ? एक्चुअली 30 मैंने अलग से प्रिजर्व करके रख दिया है अपने पास, और ये 30 मैंने क्यों रखा है, ये 30 चॉकलेट्स मैंने इसलिए रखे हैं ताकि बाद में अगर 2-3 दिन बाद मुझे आके कोई बोले कि मुझे चॉकलेट दो, तब मैं दे पाऊं उसको. सो आई हैव प्रिजर्व्ड दोस 30 चॉकलेट्स एक्सक्लूसिवली. मुझे मालूम नहीं है कि कौन आके मांगेगा, बट 30 चॉकलेट्स मैंने प्रिजर्व करके, बोलते हैं ना, एज अ स्टॉक, एज अ रिजर्व, अलग से मैंने उसको रख दिया है ताकि बाद में जब जरूरत पड़े, the word जरूरत पड़े is very important, कि as and when the need arises, तब मैं उन 30 चॉकलेट्स में से खर्चा करता हूँ कि हाँ आके मुझे कोई मांगेगा तो मैं तब उसको उन 30 में से दे सकूं. यही मतलब है इसका. सो इट इज अवेलेबल और चेंज इन फ्री एनर्जी. सो फ्री एनर्जी मतलब क्या, इनिशियली चॉकलेट्स 50 थे, बाद में चॉकलेट्स 20 हो गए, देने के लिए बच्चों को दे दिए उस दिन, और बाकी 30 जो है वो मैंने खर्चा नहीं किए, वो मैंने अपने पास प्रिजर्व करके रख दिए हैं क्योंकि बाद में अगर कोई आके मांगेगा तो मैं उसको वो 30 में से दे सकता हूँ. सेम थिंग इज विद डेल्टा जी. सो इट इज दैट फॉर्म ऑफ एनर्जी व्हिच इज स्टोर्ड, व्हिच कैन बी यूटिलाइज्ड लेटर इफ देयर इज अ नीड. तो ये कंसेप्ट था. इसके लिए बोलते हैं कि स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होगा तो ही डेल्टा जी नेगेटिव होगा. अगर नॉन स्पॉन्टेनियस है प्रोसेस तो डेल्टा जी विल बी पॉजिटिव. इसका मतलब ये होगा कि उल्टा मैं उस पर थोड़ा काम करा के उस प्रोसेस को एक्सटर्नली करवाने की कोशिश करूँ जो प्रोसेस पॉसिबल ना हो, यानी जो प्रोसेस नॉन स्पॉन्टेनियस हो. अगर कोई केमिकल रिएक्शन है जो स्पॉन्टेनियस नहीं है, लेकिन मैं उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी सप्लाई करके
इलेक्ट्रिकल एनर्जी सप्लाई करके उस रिएक्शन को टेक प्लेस इफ आई मेक द रिएक्शन हैपन दैट मींस आई एम सप्लाइंग एन एक्स्ट्रा फॉर्म ऑफ एनर्जी व्हाई बिकॉज दैट रिएक्शन इज अ नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन तो जो भी रिएक्शन का डेल्टा जी पॉजिटिव है वो अपने आप नहीं हो सकता है उसको बोलते हैं नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन मतलब उसको करवाने के लिए एक्सटर्नली एनर्जी देनी पड़ेगी और अगर कोई प्रोसेस स्पॉन्टेनियस है फॉर एग्जांपल कोई केमिकल रिएक्शन कोई पर्टिकुलर टेम्परेचर पे हो रहा है तो उसका डेल्टा जी नेगेटिव है मतलब अपने आप ही वो अपनी गिब्स फ्री एनर्जी को कम करके देगा सो व्हेनेवर आई से दैट डेल्टा जी इज नेगेटिव मतलब वो स्पॉन्टेनियसली हो रहा है वो ज्यादा स्टेबिलिटी की ओर जा रहा है सिस्टम ऐसा बोल सकते हैं and equilibrium पे delta G is zero. That is why the fourth point is important. यही मैंने समझाया अभी आपको. Maximum useful work, which is a non-expansion work, huh? Kindly don't feel कि ये expansion वाला work है या compression वाला work है. This is some work which I can obtain from the system. How much work can the system do later? How much work can the system give me? Is nothing but equal to that value. जितने से उसकी free energy कम हुई. इसके लिए बोलते हैं कि मैक्सिमम यूजफुल वर्क इज इक्वल टू माइनस डेल्टा जी मतलब वो सिस्टम में अभी भी काम करने की वो है कैपेबिलिटी है तो वो सिस्टम काम करेगा कितना मैक्सिमम काम दे सकता है मुझे वो सिस्टम वो दे सकता है माइनस डेल्टा जी के बराबर काम मतलब मुझे वो काम दे सकता है मैं उसके ऊपर काम नहीं करूंगा आई डोंट हैव टू वर्क ऑन इट द सिस्टम विल गिव मी सम एडिशनल अमाउंट ऑफ वर्क इफ आई नीड फ्रॉम द सिस्टम डेल्टा जी का ही कंसेप्ट है कि डेल्टा यहाँ पे आपको ये चार पॉइंट्स बस पता होने चाहिए डेल्टा जी के रिलेटेड फर्स्ट नेगेटिव होता है स्पॉन्टेनियस प्रोसेस के लिए सेकंड इट इज पॉजिटिव फॉर नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस थर्ड इट इज जीरो फॉर इक्विलिब्रियम एंड फोर्थ इज इफ दे आस्क यू इनडायरेक्टली इन एन एमसीक्यू व्हाट इज द मैक्सिमम यूजफुल वर्क ऑब्टेनेबल फ्रॉम दिस सिस्टम तो आपको इनडायरेक्टली डेल्टा जी निकालना पड़ता है और डेल्टा जी निकाल के उसका सिर्फ मैग्नीट्यूड लेना पड़ेगा यानी माइनस डेल्टा जी So if delta G is equal to minus 8 for a particular process, तो आप बोलोगे maximum useful work obtainable is 8 units of energy. So 8 joules of work can be extracted from the system if the delta G of the system is minus 8. ऐसा है. अब कुछ formula है mathematical. Sir, एक doubt था ऊपर. हाँ. सर अगर मैं नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस के लिए एनर्जी सप्लाई कर रहा हूँ तो हाँ, वो सिस्टम की फ्री एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होगा हाँ मतलब जितना भी एनर्जी मैं उसको दे रहा हूँ जितना भी मैं उसको एक्सटर्नली एनर्जी दे पा रहा हूँ इन ऑर्डर टू मेक द प्रोसेस हैपन बिकॉज नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस वो उसके बाद एक बार प्रोसेस जब हो जाएगा उसके बाद तो खत्म और कुछ नहीं ना स्टोर तो कुछ नहीं होगा उसके बाद बिकॉज दैट प्रोसेस इज नॉन स्पॉन्टेनियस जब तक वो हो रहा है तब तक वो यूटिलाइज होगा बस और कुछ नहीं कुछ स्टोर होने के लायक नहीं है उसमें फ्री एनर्जी तो उतनी रहेगी ना सिस्टम की हाँ सर फ्री एनर्जी में चेंज थोड़ी आएगा अगर मैं एनर्जी एक्स्ट्रा दे रहा हूँ हाँ, हाँ, तो डेल्टा जी पॉजिटिव डेल्टा जी की बात कर रहे हैं ना वही तो मैं बोल रहा हूँ कि अगर सिस्टम हो रहा है अगर सिस्टम पॉसिबल नहीं है तो उसका डेल्टा जी पॉजिटिव है इसके लिए तो बोल रहे हैं डेल्टा जी पॉजिटिव है मतलब उसका जो चेंज इन फ्री एनर्जी है दैट इज पॉजिटिव मतलब वो अगर मैं ऐसा लिखूं ए प्लस बी गिविंग सी प्लस डी तो C plus V का free energy minus A plus B का free energy is a positive value. मतलब ये process अपने आप नहीं होगा because stability provide नहीं कर पा रहे because इनकी free energy ज्यादा है compared to the free energy of A and B. तो अगर मैं चाहूँ कि ये process हो इसका मतलब मुझे additional energy A and B को देना पड़ेगा ताकि ये process आगे जाए यहाँ पे कोई free energy utilize नहीं हो रहा है ना You are supplying the energy, and that energy which you are supplying is done in order to make the process happen. मतलब वो process से आप कुछ करवा नहीं पाओगे. उल्टा आप उस process को धकेल रहे हो, push करवा के आगे लेके जा रहे हो कि हाँ, please happen, करो बाबा, करो ऐसा. लेकिन अभी भी तुमको अगर कोई पूछेगा what is the value of delta G for this process, तो भी आप तो ये value ही बताओगे ना जो काम करवाने से पहले था. Like you said, delta G में तो कोई चेंज नहीं आएगा डेल्टा जी तो जो था वही आएगा रहेगा बस वो प्रोसेस जब हो रहा है तब वो कुछ एडिशनल एनर्जी खा रहा है लेकिन वो ऐसा तो नहीं है कि उसका फ्री एनर्जी का वैल्यू चेंज हो जाएगा
फ्री एनर्जी का वैल्यू तो वैसे का वैसे ही पहले जो था स्टोर्ड है ना, वो तो स्टोर्ड के फॉर्म में है। So you are not changing any free energy here. Okay. Formulae related to delta G and G. Like I said, G का कोई significance नहीं है. Delta G is the thing that we are considering. Change in free energy is considered. क्योंकि G का absolute value निकालना possible नहीं है. G का absolute value निकालने के लिए it is H minus TS. अब S का absolute value होता नहीं है. But we have learned this. Entropy cannot be calculated. It is change in entropy that we calculate. Delta S निकालते हैं हम लोग. S की वैल्यू नहीं निकाल सकते हम लोग. इसके लिए G का वैल्यू भी हम लोग नहीं निकाल सकते. So it is the change only that we can calculate or measure. We cannot find out the absolute value of entropy or the absolute value of Gibbs free energy. Now, if I take derivative on both sides, this is what I'll get. If the temperature is constant, तो फिर ये वाला relation आ जाएगा, because dT will be zero if the temperature is constant. अब d को हटा के मैं delta कर दूंगा पूरे process के लिए, तो आ जाएगा फिर delta G is equal to delta H minus T delta S. This is applicable when the temperature is constant. And इसको मैंने बॉक्स में डाल दिया है क्योंकि आपको याद करना पड़ेगा ये वाला, जो भी चीज मैं बॉक्स के अंदर डाल दिया है ना उसका मतलब आपको याद करना पड़ेगा. यू विल हैव टू मेमोराइज दैट पर्टिकुलर फॉर्मूला और द एक्सप्रेशन. नाउ इफ आई गो अहेड फॉर एनी केमिकल रिएक्शन अकॉर्डिंग एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर, अगेन आई कैन से दिस थिंग, डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा एच माइनस टी डेल्टा एस. तो टेम्परेचर अगर कांस्टेंट है तो मैं ये वाला रिलेशन लगा सकता हूँ. हम लोग जितने भी डेल्टा जी के कैलकुलेशंस करेंगे सबके लिए हम लोग टेम्परेचर कांस्टेंट ही मानेंगे इन आर सिलेबस. क्योंकि देखो अगर मैं बोलूं कि कोई रिएक्शन चालू कर रहा हूं मैं, केमिकल रिएक्शन, इफ आई वॉन्ट टू स्टार्ट अ केमिकल रिएक्शन, अब रिएक्शन चालू होने के लिए एक टेम्परेचर पे चालू करूंगा मैं. एक बार चालू हो गया अगर रिएक्शन तो ठीक है, टेम्परेचर तो फिर वही हो रहेगा ना, फिर आगे टेम्परेचर अपने आप तो चेंज नहीं होगा. रिएक्शन के जब तक वो रिएक्शन हो रहा है तब तो टेम्परेचर चेंज नहीं होगा. चालू कर दिया एक टेम्परेचर पे अगर रिएक्शन को, तो इट विल कंटिन्यू टू हैपन इन बिटवीन अनलेस यू इंट्रोड्यूस एनी अदर चेंज, टेम्परेचर विल नॉट चेंज. तो डेल्टा जी सिर्फ फेज चेंज के क्वेश्चंस में काम आएगा? नहीं नहीं, कोई भी क्वेश्चन जहां पे केमिकल रिएक्शन हो रहा हो. ये देखो सेकंड पॉइंट का केमिकल रिएक्शन वाला क्वेश्चन जो है, केमिकल रिएक्शन भी हम लोग सेम टेम्परेचर पे ही करते हैं ना, वही तो मैंने बताया अभी. कोई भी रिएक्शन हो, ए प्लस बी गिविंग सी प्लस डी, उस पर भी ये लगा सकते हैं ना हम लोग. ओके, टेम्परेचर जब कॉन्स्टेंट हो सकता है देन वी कैन यूज दिस फॉर्मूला, दैट इज डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा एच माइनस टी डेल्टा एस. सो एनी केमिकल, एक्चुअली ये वाला रिलेशन केमिकल रिएक्शंस के लिए ही ज्यादा हम लोग यूज करते हैं. गिब्स फ्री एनर्जी का कंसेप्ट जो है वो केमिकल रिएक्शंस के लिए ही इंट्रोड्यूस किया गया था एक्चुअली. इसके लिए हम लोग ये वाला ही फॉर्मूला ज्यादा देखते हैं, डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा एच माइनस टी डेल्टा एस. इट्स एप्लीकेबल फॉर ऑल केमिकल रिएक्शंस अकॉर्डिंग एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर्स. एंड केमिकल रिएक्शन को कराने के लिए टेम्परेचर हमेशा कॉन्स्टेंट ही रखा जाता है, क्योंकि नहीं तो आप समझ नहीं पाओगे क्या हो रहा है उसके अंदर चेंज. तो एक टेम्परेचर पे एक रिएक्शन क्या कर रहा है, फिर अलग अलग टेम्परेचर पे आप मेजर कर सकते हैं. लेकिन एक बार आपने टेम्परेचर चालू कर दिया कोई, तो वो टेम्परेचर तो वही रहने वाले ना उस रिएक्शन के लिए. इफ आई वॉन्ट टू स्टार्ट अ रिएक्शन एट 300 केल्विन, सो 300 केल्विन विल बी टेकन एज अ रिएक्शन टेम्परेचर. तो आई कैन नॉट सी इन बिटवीन कि नहीं 300 से वो बदल गया ना, रिएक्शन तो हो रहा है. और अगर रिएक्शन नहीं हो रहा है तो बोलेंगे नहीं प्रोसेस नॉन स्पॉन्टेनियस है. तो वही हमारा काम है कि टेम्परेचर आइडेंटिफाई करना कि कौन से टेम्परेचर पे रिएक्शन स्पॉन्टेनियस हो. दैट इज व्हाई वी यूज दिस पर्टिकुलर फॉर्मूला. ओके, दैट वी विल बी डूइंग लेटर, नॉट नाउ. फिलहाल आप ये फॉर्मूला जान लो, जब हम लोग रिएक्शन के ऊपर क्वेश्चन करेंगे देन यू विल अंडरस्टैंड कि क्या इसका सिग्निफिकेंस है.
बट हाँ फॉर्मूला तो ही है डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा एच माइनस टी डेल्टा एस. दिस इज द नेक्स्ट फॉर्मूला आई मीन मैथमेटिकल डेरिवेशन. If I have an ideal gas undergoing a reversible isothermal process, then I can derive this particular result. अब ये result कैसा आएगा? Start again. अब reversible isothermal है तो temperature constant है. Isothermal means temperature is constant. और reversible का मतलब क्या है? Reversible process में I have to do that dQ, that is the heat exchanged. Is equal to TdS. ये कहाँ से आया? Entropy का formula मालूम है? DS is equal to dQ upon T, right? DS is equal to dQ upon T. So dQ will be equal to TdS. Okay. If I differentiate on both sides, तो ये वाला आएगा. Temperature constant है तो एस डी टी वाला टर्म चला जाएगा. नाउ यू विल गेट इक्वेशन वन वंस यू रिमूव दैट डी टी. डी टी इज जीरो बिकॉज टेम्परेचर इज कॉन्स्टेंट. कमिंग टू द फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स आई कैन राइट दिस. If the first law of thermodynamics is written in the differential form, then I will place du instead of delta u. I'll write dq instead of q, and I'll write minus p dv instead of w. Differential form has been used. So this will be the second. This will be the first law of thermodynamics. Now, if you look at another equation, that is H. H is equal to U plus PV. H is equal to U plus PV. ये तो पता है enthalpy का ये definition है mathematically. So if I take derivative on both sides, then dH will be equal to dU plus PdV plus VdP. Okay. Now see. du plus pdv इक्वेशन टू को देखो. इक्वेशन टू को देखने से हमको ये समझ में आएगा कि अगर मैं माइनस pdv को उस तरफ लेके जाऊं, इफ आई शिफ्ट दैट टर्म टू द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ द इक्वेशन, देन आई गेट du plus pdv इज इक्वल टू dq. So du is equal to dq minus pdv से मिल जाएगा du plus pdv is equal to dq. तो वो मैं dq डाल दूंगा यहाँ पे, तो du plus pdv के बदले में सीधा मैं क्या रख सकता हूँ यहाँ पे, ये वाला आ जाएगा फिर. So dh will be equal to dq plus pdv. ये dq कहाँ से आया? dq आया इक्वेशन टू से. सर आइसोथर्मल के लिए डेल्टा एच जीरो रहेगा ना? हाँ करेक्ट राइट. सो दिस इज वन वे. नाउ लुक एट इक्वेशन वन. इक्वेशन वन देखोगे आप तो क्या आएगा? dH को I can write dG plus TdS, वो minus TdS को उस तरफ लेके जाऊंगा तो dG plus TdS. So dH is equal to dG plus TdS. I'll put that here. So I'll get this. Right, I'll get this. Now, I told you that entropy is what?
dQ/T. So TdS is this. तो TdS के बदले में dQ लिख सकता हूँ, ये आ जाएगा. And finally I'll get this dG is equal to VdP. Now integrate on both sides. Yeah, Jacob. So delta G for an isothermal process is this. P1 is the initial pressure, P2 is the fan pressure. Temperature is constant, so T will be outside the integral. ये इंटीग्रेशन दिख रहा है, देखो डेल्टा जी, ये देखो dG इज इक्वल टू VdP. नाउ इफ यू इंटीग्रेट ऑन बोथ साइड्स, सो आई विल राइट V एज nRT अपॉन P, बिकॉज़ PV इज इक्वल टू nRT फॉर एन आइडियल गैस. तो n नंबर ऑफ मोल्स है, R कांस्टेंट है, टेंपरेचर भी तो कांस्टेंट बोला है, आइसोथर्मल है, तो वो इंटीग्रल साइन के बाहर चले आएंगे. So you will be left with 1 upon PdP and then integral of 1 upon PdP is ln T. But limits be na P1 to P2. So ln P2 by P1. Nahi, LHS is delta G na. Limits laga hoga na iske liye bhi aap. Agar aap limits ek taraf laga rahe ho, dono taraf lagana padega na. Yahan se agar aap laga rahe ho aisa P1 to P2, to yahan pa bhi aap lagaoge G1 to G2. डेल्टा जी विल बी वॉट G2 - G1. लिमिट्स तो है ही ना, जैसे एंट्रोपी के लिए करते हैं S1 to S2, दैट इज व्हाई यू राइट डेल्टा एस. ऑलराइट, नाउ कम्स अनदर इंपॉर्टेंट नोट, दैट इज डेल्टा जी अगर सिर्फ लिखा है मतलब बाय डिफॉल्ट इट्स डेल्टा जी ऑफ सिस्टम. ऐसा नहीं है कि वो डेल्टा जी टोटल है या ऐसा कुछ, डेल्टा जी लिखा है मतलब बाय डिफॉल्ट इज डेल्टा जी ऑफ सिस्टम. सिमिलरली अगर सिर्फ डेल्टा एस लिखा है तो भी इट मींस डेल्टा एस ऑफ सिस्टम, टोटल मत मान लेना डेल्टा एस देख के, डेल्टा एस लिखा है मतलब डेल्टा एस सिस्टम है. अगर टोटल बोलेंगे तो हम लोग बोलेंगे कि डेल्टा एस टोटल है या डेल्टा एस यूनिवर्स है, ऐसा बोलेंगे वो. अगर सिर्फ डेल्टा एस लिखा है मतलब इट इज बाय डिफॉल्ट डेल्टा एस फॉर द सिस्टम. Fine. Now comes one very important part. यहाँ से questions बहुत आते हैं exams में, तो वो वाला part अभी देखते हैं. अब ये एक table type है, लेकिन आपको याद नहीं करना है. आपको याद ये नहीं करना है. क्यों नहीं करना है? क्योंकि अभी देखो हम लोग इसको कैसे करते हैं explain. We will do it with the help of some values mathematically, so that we don't have to memorize the table. Table में आपको बाद में दिखाता हूँ. पहले मैं समझा देता हूं कि क्या हो रहा है. देखो डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा एच माइनस टी डेल्टा एस. ऑलराइट, डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा एच माइनस टी डेल्टा एस. अगर मैं चाहता हूं कि प्रोसेस स्पॉन्टेनियस हो तो ऑब्वियसली दिस डेल्टा जी विल बी नेगेटिव. नाउ आई वांट टू गिव सम वैल्यूज एंड शो यू
the different permutations and combinations possible. For example, if I say delta H is a positive value plus 4000 joules, and I say delta S is also a positive value, which is equal to, let's say, plus 40 joule per Kelvin. मैंने ऐसे ही कुछ values दे ले लिए आपको दिखाने के लिए. तो क्या? Can I say therefore delta G will be equal to plus 4000 minus 40 T? ये हो जाएगा. My question to you is that in this case, how will, I mean, or rather I should say, above what temperature will delta G be negative? Above what temperature 100. Will delta G be negative? That means if the temperature goes on increasing, yani 100 se bhi zyada hai, to delta G will be negative. और सर ये 100 केल्विन में है ना? हाँ, always temperature is always in Kelvin. Always temperature can never be in degree Celsius. सर यहाँ पे temperature constant है क्या? हाँ, this equation is applicable only for constant temperature ना? तो फिर delta H positive, I mean zero क्यों नहीं है? अरे ये chemical reaction है, ये isothermal process कोई एक gas के साथ deal नहीं कर रहे हम लोग. This is thermochemistry. Although we have not started, चलो मैं briefly बता देता हूँ. ये question आया तो अच्छा है पूछा है इसमें. देखो मैं बताता हूँ. If I have this reaction, okay, look at this. अच्छा है question, बहुत अच्छा पूछा है इसने कि delta H zero क्यों नहीं है फिर. हमको तो मालूम है कि ऐसे thermal process में delta H zero होता है. अब ऐसे thermal process का मतलब क्या है? Temperature constant है. लेकिन वो तो तब होता है जब हम लोग एक गैस को देख रहे हैं, वो भी आइडियल गैस. अभी हम लोग क्या कर रहे हैं? अभी हम लोग एक रिएक्शन को देख रहे हैं. रिएक्शन में क्या क्या चीजें हैं? अलग अलग रिएक्टेंट्स है. ए बी आर द टू डिफरेंट रिएक्टेंट्स एंड सी इज अ प्रोडक्ट. ऑल्दो द टेम्परेचर इज कॉन्स्टेंट बट द डेल्टा एच विल नॉट बी जीरो बिकॉज ए का अपना इंटरनल स्ट्रक्चर कुछ अलग है, बी के अंदर का इंटरनल स्ट्रक्चर अलग है, सी के अंदर का इंटरनल स्ट्रक्चर कुछ अलग है. मतलब क्या? ए के अंदर अलग बॉन्ड्स है, बी का स्ट्रक्चर अलग है बिकॉज बी इज अ डिफरेंट कंपाउंड एंड सी इज ऑल्सो अ डिफरेंट कंपाउंड. तो ए बी एंड सी के तीनों के स्ट्रक्चर्स अलग है, स्ट्रक्चरल अरेंजमेंट ऑफ एटम्स अलग है, मॉलिक्यूलर अरेंजमेंट अलग है. तो इंटरनल स्ट्रक्चर्स और बॉन्ड्स की वजह से उसकी जो एनर्जी है वो अलग उड़ेगी. सबकी सेम एनर्जी तो नहीं रहेगी. तो इसके लिए जो डेल्टा एच है दैट विल नॉट बी जीरो बिकॉज ए प्लस बी का कुछ रहेगा अलग और सी का कुछ अलग. तो ए बी सी का सेम तो नहीं है. अगर ए बी और सी तीनों का एच सेम रहता तो बोलते डेल्टा एच जीरो है. बट ऐसा इसलिए नहीं हो सकता बिकॉज ए बी एंड सी आर थ्री डिफरेंट कंपाउंड्स. डिफरेंट कंपाउंड्स का मतलब क्या है? इंटरनल स्ट्रक्चरल अरेंजमेंट भी अलग है और बॉन्ड्स भी अलग है. बॉन्ड्स को तोड़ने के लिए एनर्जी अलग होगी तो अलग हो जाएगा सब कुछ. ओके दिस इज थर्मोकेमिस्ट्री. एक्चुअली ये समझाने के लिए हम थर्मोडायनेमिक्स में ही कर रहे हैं बट एक्चुअली थर्मोकेमिस्ट्री है क्योंकि रिएक्शन है. जब भी रिएक्शन होता है तो उसको बोलते हैं थर्मोकेमिस्ट्री. ओके नाउ कमिंग टू दिस इक्वेशन अगेन. सो 4000 माइनस 40 टी. ओके दैट मींस नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू इज दैट कैन आई से दैट द रिएक्शन is spontaneous at high temperatures? Yes, sir. Yes. Delta G negative होगा. Yes, क्योंकि delta G negative हो जाएगा. But is it guaranteed that the reaction is spontaneous at low temperatures? No, sir. No, sir. Is there any guarantee? हाँ, guarantee होगा. अगर आप ऐसे value निकाल के करोगे तो guarantee है. But अगर मानो मैं आपको values नहीं देता हूँ, मैं आपको सिर्फ ये पूछता हूँ कि डेल्टा एच भी पॉजिटिव है, डेल्टा एस भी पॉजिटिव है, तो बताओ डेल्टा जी क्या होगा? तो आप क्या बताओगे? सर वो डिपेंड करेगा ना टेम्परेचर पे. नहीं नहीं डिपेंड तो करेगा ही, बट मैं ऐसे बोल इन जनरल बताना है तो कैसे बताओगे? अगर मानो मैं ऐसे पूछू की टेम्परेचर ज्यादा करूंगा तो चांस है, प्रोबेबिलिटी है डेल्टा जी का नेगेटिव होने का. Yes, sir. As temperature, yes, sir. Yes. High pressure, so, say, at high temperatures, delta G will be negative.
दैट मींस द कंक्लूजन इज दैट द प्रोसेस इज स्पॉन्टेनियस एट हाई टेम्परेचर्स डेफिनेटली इफ आई से दैट डेल्टा एच एंड डेल्टा एस बोथ आर पॉजिटिव बट देयर इज नो गारंटी दैट द प्रोसेस विल बी स्पॉन्टेनियस एट लो टेम्परेचर्स बिकॉज आई डोंट हैव द प्रिसाइज वैल्यूज विद मी राइट सो यही कंक्लूजन आपको मैं दिखाना चाहता हूं भी डिफाइन नहीं है ना अगर जैसे डेल्टा एस 4 ले लिया जैसे या 2 ले लिया वो वही मैं बोल रहा हूं कि वो तो डिपेंड करेगा वही मैं बोल रहा हूं कि वो डेल्टा एस डिपेंड करेगा प्रोसेस के लिए क्या है लेकिन इन जनरल अगर मैं सर्टेनिटी के साथ बोलना चाहूं तो मैं ये बोल सकता हूं कि एट हाई टेंपरेचर्स द प्रोसेस विल बी स्पॉन्टेनियस लो टेंपरेचर पे होगा कि नहीं होगा वो तो डाउटफुल है ना करेक्ट बट हाई टेंपरेचर पे तो होगा ही ना स्पॉन्टेनियस अब कितना हाई वो अलग बात है बट डेफिनेटली बहुत हाई टेम्परेचर हुआ तो वो स्पॉन्टेनियस होगा राइट यस सर हाँ तो इन जनरल पूछा जा रहा है एग्जैक्ट तो कोई बोल नहीं सकता क्योंकि एग्जैक्ट के लिए तो यूनिट वैल्यूज बट मैं बोल रहा हूँ इन जनरल अगर कोई पूछेगा तो ये हम लोग बोल सकते हैं दैट इफ डेल्टा एच इज पॉजिटिव एंड डेल्टा एस ऑल्सो इज पॉजिटिव the reaction will have a high probability of being spontaneous at high temperatures. Now, if I tell you that delta H is negative and delta S is positive, तो क्या ऐसा हो जाएगा? अभी ऐसा हो जाएगा? अच्छा. What can you comment on the spontaneity now? Always spontaneous. Always spontaneous except माइनस 100 के नीचे चला वो छोड़ो 100 0 केल्विन के नीचे हम लोग जा नहीं सकते वो तो नहीं जा सकते 0 केल्विन भी अचीव करना प्रैक्टिकली इंपॉसिबल है सो दैट मींस दिस रिएक्शन इज गोइंग टू बी स्पॉन्टेनियस एट ऑल टेंपरेचर्स बिकॉज़ डेल्टा जी विल बी नेगेटिव एट ऑल टेंपरेचर्स तो कोई भी आप टेंपरेचर पे रिएक्शन कराओ ये हमेशा स्पॉन्टेनियस ही होगा करेक्ट नेक्स्ट व्हाट अबाउट दिस सर इससे ये भी बोल सकते हैं कि रिएक्शन एंडोथर्मिक है एक्सोथर्मिक है ऑफ कोर्स डेल्टा एच के वैल्यू से तो बोल ही सकते हैं ना वो तो सिर्फ डेल्टा एच बताएगा डेल्टा एस से कोई कनेक्शन नहीं उसका डेल्टा एच बताता है कि रिएक्शन एंडोथर्मिक है कि एक्सोथर्मिक है व्हेनेवर डेल्टा एच इज नेगेटिव रिएक्शन इज एक्सोथर्मिक व्हेनेवर डेल्टा एच इज पॉजिटिव रिएक्शन इज एंडोथर्मिक बस उतना ही Okay. Spontaneous below 100. Spontaneous at low temperatures. Yes, correct. Spontaneous at low temperatures. That is what I can conclude. मतलब अगर delta S भी negative है, delta H भी negative है, it is spontaneous at low temperatures. Correct? यही मैंने इसलिए बोला कि table याद मत करो. ऐसे आप कर सकते हो. What about this? So, always non-spontaneous. अब क्या होगा? It is non-spontaneous at all temperatures. मतलब ये होता ही नहीं है. होगा, लेकिन उसके लिए कुछ देना पड़ेगा. Maybe a form of battery has to supply some energy or something of that sort. Which means that this, अगर आपको कोई बोलेगा कि डेल्टा एच पॉजिटिव है और डेल्टा एस नेगेटिव है तो क्या वो रिएक्शन हो सकता है तो आप बोलोगे नो दैट रिएक्शन कैन नॉट हैपन स्पॉन्टेनियसली एट एनी टेम्परेचर बिकॉज द डेल्टा जी विल बी पॉजिटिव एट ऑल टेम्परेचर्स बस यही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट था जो क्वेश्चन आते हैं इसमें अब मैं दिखाता हूँ टेबल हम लोगों ने समझ लिया कैसे करना है टेबल को भरना कैसे ना आई कैन चेक सो दिस इज द टेबल या फोर केसेस तो वही जो मैंने अभी बताया वही सब लिखा है यहाँ पे वर्ड्स में ओके Now, some terms that you have to understand are these terms, or rather, we can say some particular ways of saying this, expressing some this thing, mathematical concept.
if I say that delta H is negative, so mathematically I can say delta H is less than zero. But how will I write it in words? Or how will I write it in language of thermodynamics? So hum log ye bolenge that if delta H is negative, then there is a favorable change in enthalpy. Matlab kya? Delta H ka negative hai, so enthalpy ka jo change hai, because delta H is called change in enthalpy. That is favorable. Why am I using the word favorable? Can anybody tell me this thing? Because exothermic hai aur stability badh rahi hai. हाँ, मतलब अभी इनडायरेक्टली हम लोग यही बोल सकते हैं और डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा एच माइनस टी डेल्टा एस में हम लोगों ने देखा था, इसमें हम लोगों ने अभी देखा था कि क्या देखा था कि देखो एक कंडीशन था कि ये नेगेटिव दैट इज माइनस 4000 था और ये था पॉजिटिव जब दैट इज प्लस 40, तो ऐसा आ रहा था और ऐसे केस में हम लोग बोल रहे थे कि दिस इज स्पॉन्टेनियस एट ऑल टेम्परेचर्स. Which means, अगर मुझे डेल्टा जी को नेगेटिव बनाना है, सबसे आइडियल कंडीशन ये होना चाहिए कि डेल्टा एच भी एक रिएक्शन का नेगेटिव हो और डेल्टा एस भी उस रिएक्शन का पॉजिटिव हो. So it is called a favorable change in enthalpy if delta H is negative, and also it is called a favorable change in entropy if delta S is positive, right? So that is the way of saying it. तो क्वेश्चन में कभी कभी क्या बोलते हैं ना, वो ऐसा नहीं बोलेंगे कि डेल्टा एस इज पॉजिटिव, वो लोग ऐसा आपको बोलेंगे अ प्रोसेस इज अकंपनीड बाय अ फेवरेबल चेंज इन एंट्रोपी. तो क्या है इसका मतलब? डेल्टा एस इज पॉजिटिव. हाँ, तो ऐसा बोल सकते हैं, तो आप घबरा जाओगे फिर. इसके लिए मैंने ये लिखा दिया. क्या बोलते हैं? इफ अ क्वेश्चन में टेल यू लाइक दिस, अ प्रोसेस इज अकंपनीड बाय अ फेवरेबल चेंज इन एंट्रोपी. That means delta S is positive. फिर ऐसा बोल सकते हैं, a process or a reaction has a favorable enthalpy change. मतलब क्या इसका? Delta S is, sorry, delta H is negative. मतलब reaction is exothermic. So these are the ways of saying the same. अब हम लोग एक question की ओर आगे बढ़ते हैं. फेवरेबल चेंज किसका चाहती हो तुम? देखो इसमें लिखा है स्क्रीन पे, फेवरेबल चेंज एंथैल्पी का बोलेंगे, मतलब डेल्टा एच इज नेगेटिव. इफ डेल्टा एच इज नेगेटिव दैट मींस आई विल से दैट द चेंज इन एंथैल्पी इज फेवरेबल, एंड इफ डेल्टा एस इज पॉजिटिव देन आल्सो आई विल से दैट द फेवरेबल चेंज, आई विल से दैट द चेंज इन एंट्रोपी इज फेवरेबल. तो डेल्टा एच के टर्म्स में भी हम लोग फेवरेबल बोल सकते हैं, डेल्टा एस के टर्म्स में भी हम लोग फेवरेबल बोल सकते हैं, लेकिन ओवरऑल फेवरेबल तो होता है हमेशा जो डेल्टा जी नेगेटिव होता है उसका, तो हम लोग बोलेंगे कि रिएक्शन फेवरेबल है या रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है. वो तब होगा जब अगर पूछेंगे कि इज द रिएक्शन स्पॉन्टेनियस, इज द रिएक्शन फीजिबल एट दिस टेम्परेचर, तो हम लोग डेल्टा जी के बारे में बात करेंगे. बट अगर सिर्फ इतना बोला अ रिएक्शन इज अकंपनीड बाय अ फेवरेबल चेंज इन एंथैल्पी, दैट मींस द रिएक्शन इज हैविंग अ नेगेटिव वैल्यू ऑफ डेल्टा एच. Similarly, if they say a reaction is accompanied by a favorable change in entropy, that means what? The reaction has a positive value of delta S. Right. Now coming to the, अगर ये आपको समझ में आ चुका है तो ये वाला statement भी समझ में आ जाएगा. देखो, मैं दो अलग अलग temperatures पे अगर देखूं किसी process का, कि एक बार उसका डेल्टा एस माइनस 50 हो रहा है और एक बार उसका डेल्टा एस माइनस 40 हो रहा है, मतलब ये एक ही प्रोसेस है मानो, लेकिन दो अलग अलग कंडीशंस पे करवाया गया है, तो उसका डेल्टा एस अलग अलग आ रहा है. नाउ टेल मी वन थिंग, माइनस 50 इज द वैल्यू ऑफ डेल्टा एस बिफोर द चेंज एंड आफ्टर द प्रोसेस ऑल्सो it is some negative value, it is minus 40. So can I say that pehle bhi wo matlab ek alag condition pe jab measure kiya tha delta s, tabhi bhi wo unfavorable change in entropy tha because delta s was negative. Aur ab dusre jis condition pe measure kiya hai minus 40 aa raha hai, to wo bhi wo unfavorable change in entropy hi hai. That means both these values are actually unfavorable changes. Both these values are unfavorable in terms of entropy. Ye clear hua?
क्योंकि दोनों ही नेगेटिव है ना. डेल्टा एस अगर पॉजिटिव होता है तो हम लोग बोलते हैं कि फेवरेबल चेंज इन एंट्रोपी. अब डेल्टा एस नेगेटिव है तो हम लोग बोलेंगे कि माइनस 50 इज ऑल्सो नेगेटिव नंबर एंड माइनस 40 इज ऑल्सो अ नेगेटिव नंबर. सो आई कैन से दैट इन बोथ दिस केसेस द चेंज इन एंट्रोपी इज अनफेवरेबल. नाउ बट comparatively which is more unfavorable? -50 of course zyada negative mein hai, humko negative nahi chahiye na entropy change. matlab agar main ye bolu ki -50 se -40 ho gaya delta s ka value, so can I say this, I should say that the unfavorable change in entropy has decreased. Can I say this? ये स्टेटमेंट क्लियर हुआ? यस सर. अनफेवरेबल चेंज दोनों ही है, दोनों ही माइनस है एंट्रोपी, लेकिन कंपैरेटिवली -50 तो ज्यादा माइनस है, -40 फिर भी उससे तो कम माइनस है ना. तो ये बोल रहे हैं हम लोग कि अनफेवरेबल एंट्रोपी चेंज हैज डिक्रीज्ड. ओके, now tell me what will you say agar delta h -100 joule aur baad mein delta h ho jata hai -400 joules. so how will you talk in terms of sentence or a statement? सर वो दोनों टाइम फेवरेबल था बट बाद में जाके मोर फेवरेबल. हाँ, सो आई कैन से दैट द पहली बात दोनों ही फेवरेबल है क्योंकि नेगेटिव है. देखो लिखा है यहाँ पे डेल्टा एच नेगेटिव मतलब इट्स फेवरेबल चेंज एंथैल्पी. सो वी कैन से दैट क्या बोलना है, फेवरेबल change, favorable change in enthalpy, has increased or decreased? Increased. Favorable change in enthalpy, ऐसा बोलेंगे? Correct. क्यों? क्योंकि माइनस जितना एंथैल्पी होगा उतना तो अच्छा है. करेक्ट. नाउ आई होप इट इज क्लियर. एक जे एडवांस्ड में एक ऐसा एक क्वेश्चन आता जहां पे स्टेटमेंट देख के लोग घबरा गए थे, उसमें ये सब वर्ड्स थे, फेवरेबल चेंज इन एंट्रोपी, अनफेवरेबल चेंज इन एंट्रोपी. तो लोगों को ये समझ में नहीं आ रहा था कि वो डिक्रीज हो रहा है कि इंक्रीज हो रहा है, इसके लिए मैंने ये बता दिया. एग्जैक्ट क्वेश्चन मुझे ढूंढना पड़ेगा, लेकिन मुझे याद है कि ऐसे स्टेटमेंट्स थे वहां पे, ऊपर से वो मल्टीपल ऑप्शंस करेक्ट में थे तो और भी लोग प्रॉब्लम हो. बट नाउ यू नो व्हाट दिस टर्म्स मीन. ओके, let's go ahead. Okay, good, fine. ek do questions hai, chalo karo question, copy the question. It's a very simple question.
इट्स अ स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन. हाँ, 2000 केल्विन के ऊपर दिस विल बी अ स्पॉन्टेनियस रिएक्शन. Any doubt? Next question. Yes, so some of you have given the correct answer. So the answer is 0. Sir, phase change at 0. हाँ, वो भी phase change at that particular temperature. यानी जहाँ पे phase change होता है equilibrium पे, वो temperature पे. Temperature ज़्यादा होगा या कम होगा तो फिर 0 नहीं बोलना है. तो वो depend करेगा. टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस है, 180 एम है, तो दैट इज कॉल्ड द बॉइलिंग पॉइंट. सो बॉइलिंग पॉइंट पे डेल्टा जी विल बी 0. तो ऐसे क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड है डेल्टा जी पे, और दो तीन है जो हम लोग थर्मोकेमिस्ट्री में पढ़ेंगे. सर एक बार क्वेश्चन वापस दिखा सकते हैं, मैं डिस्कनेक्ट हो गई थी. दिस वन और द प्रीवियस वन? दिस वन सर. ओके, डन सर, थैंक यू. ऑल राइट, लास्ट पार्ट ऑफ द सेकंड लॉ इज दिस. अब ये इतना इंपॉर्टेंट केमिस्ट्री के लिए नहीं है जितना फिजिक्स में है. ये आप फिजिक्स में पढ़ोगे, लेकिन केमिस्ट्री के लिए जितना चाहिए उतना मैं यहाँ पे कवर कर चुका हूँ. द नेम ऑफ द इंजिन इज कार्नो इंजिन और कार्नो साइकिल. T is silent. You don't say Carnot. You say Carnot. So T is silent. And it is a type of heat engine. And it is an ideal heat engine. मतलब क्या? मतलब ये है कि वो thermal energy को लेता है और work में convert करता है और बाकी heat reject कर देता है. बाकी heat दे देता है किसी को. ऐसा है. तो आपको बस इतना बताना चाहिए कि कार्नो इंजन इज अ हीट इंजन, इट्स अ टाइप ऑफ हीट इंजन एंड इट्स अ थियोरेटिकल कंसेप्ट बिकॉज़ इट्स एन आइडियल इंजन. व्हाई? बिकॉज़ द एफिशिएंसी ऑफ दिस इंजन इज मैक्सिमम. बहुत ज्यादा एफिशिएंट है ये, मतलब इससे ज्यादा एफिशिएंट और कोई इंजन हो नहीं सकता है, क्योंकि हम लोग इसको कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं मैथमेटिकल वे में. सो इट इज आइडियल, जस्ट लाइक एन आइडियल गैस इक्वेशन. Now, what does it do? It's a device which converts energy, that is heat energy. मतलब thermal energy का मतलब क्या होता है? It means this. In short, it means this. Q.
अब मैं बोलूं कि क्यू लेके क्यू कोई लेता है, कोई मटेरियल है वहां पे, और वो क्यू लेके वो क्या करेगा, फॉर एग्जांपल गैस पकड़ लो, हम लोग वर्किंग सब्सटेंस को अगर आइडियल गैस मान रहे हैं तो वो क्या करेगा, थोड़ा वर्क करेगा, ओके, इट विल परफॉर्म सम वर्क, सो दिस क्यू वन विल बी कन्वर्टेड टू वर्क एंड बाकी विल बी ejected out as Q2. This is the second law of thermodynamics. This is another form of second law. ये physics में ज़्यादा होता है. क्या बोलते हैं कि heat cannot be completely converted to work. अगर आप heat ले रहे हो, कोई अगर system है या ideal gas है या कुछ भी है जो system है हमारा, वो क्या कर रहा है, अगर वो heat absorb कर रहा है, that is Q1 is heat absorbed. तो उस हीट को पूरी तरह से वो वर्क में बदल नहीं सकता, मतलब हीट कैन नॉट बी कन्वर्टेड टू वर्क फुल्ली, सम अमाउंट विल बी कन्वर्टेड टू वर्क एंड द रिमेनिंग अमाउंट विल रिमेन एज हीट एंड इट विल बी इजेक्टेड और वेस्टेड आउट. दिस इज द सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स. तो इसके लिए हम लोगों ने एक कार्नो इंजन डिवाइस किया है जो ये काम करता है. क्या काम करता है, हीट अब्सॉर्ब करता है और हीट को वर्क में कन्वर्ट करता है और बाकी हीट को रिलीज कर देता है किसी और बॉडी में. द पॉइंट इज टू अंडरस्टैंड हाउ मच कैन बी द मैक्सिमम एफिशिएंसी ऑफ दिस कार्नो इंजन. मैक्सिमम कितना ये काम में कन्वर्ट कर सकता है, तो वो समझाने के लिए आपको मैथमेटिकल आइडियल प्रोसेसेस, आई मीन जो आइसोथर्मल एडियाबेटिक वो सब चीजें हैं वो बतानी चाहिए. विद द हेल्प ऑफ दोस प्रोसेसेस वी विल अंडरस्टैंड दिस. सो heat cannot be completely converted to work. That is according to the second law of thermodynamics. अब देखो क्या हो रहा है. एक सोर्स है जो थर्मल रिजर्वर है. थर्मल रिजर्वर का मतलब क्या है कि अगर वहां से हीट लिया जा रहा है या वहां पे हीट को रिलीज किया जा रहा है, कोई ऐसी एक बॉडी है बहुत लार्ज जिसका हीट कैपेसिटी बहुत ज्यादा है, मतलब क्या है, उसका टेम्परेचर अप्रिशिएबल अमाउंट से चेंज नहीं होगा, भले ही आप कितना भी उससे हीट लो या उसके हीट छोड़ो. दैट मींस एक थर्मल रिजर्वर हम लोग लेंगे जिसको हम लोग सोर्स बोलते हैं एंड दैट इज मेंटेन्ड एट अ टेम्परेचर ऑफ T1. लाइक आई सेड, इट हैज अ हाई हीट कैपेसिटी. हाई हीट कैपेसिटी का मतलब क्या है, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी बहुत ज्यादा है, तो उसका मतलब क्या है कि ज्यादा टेम्परेचर चेंज नहीं होता है. सो source is at a higher temperature T1 and sink is at a lower temperature which is T2. So sink ka hamesha temperature low hota hai, source ka hamesha temperature zyada hota hai. Agar aapko question mein source aur sink mentioned nahi hai to temperatures ko dekh ke aap pata kar sakte ho ki which is a source and which is the sink, because the source will have a higher temperature and the sink will have a lower temperature. Both source and sink are thermal reservoirs. Thermal reservoir means that when heat is drawn, no change in temperature takes place, and also when heat is added, no appreciable change in temperature takes place. Iska bolte hain hum log thermal reservoir. Matlab system ke hisab se gas ke comparison mein wo zyada, bahut zyada bada hai source aur sink, aur dono mein hi heat capacity zyada hai, to dono ke hi temperature itna significant amount mein change nahi ho raha hai. Now the working substance is the ideal gas in our example. For example, हम लोग ideal gas लेके काम कर रहे हैं, तो ideal gas ले रहे हैं इसके लिए हम लोग के लिए working substance is the ideal gas. What is the working substance? It is a material which performs the work, जो काम करता है. That is for our case it is an ideal gas. Okay, now comes the actual part of this engine. That is the mathematical part. If they ask you how many processes are there in a Carnot cycle, तब बोलोगे there are 4 processes. All the 4 processes are reversible processes. That's why I said it is an ideal heat engine. So all the 4 processes are reversible processes. What are the steps? These are the steps: A to B, B to C, C to D, D to A. Cycle है तो A से A तक वापस आना है. पहला ऐसे थर्मल एक्सपेंशन होता है, फिर एडियाबैटिक एक्सपेंशन करते हैं,
फिर आइसोथर्मल कंप्रेशन और फिर एडियाबैटिक कंप्रेशन। ग्राफ अगर देखोगे तो ये है ग्राफ, सो ग्राफ एग्जाम में ग्राफ देख के बोल सकते हैं वही चीज आइसोथर्मल एक्सपेंशन, वही चीज आइसोथर्मल कंप्रेशन। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिख दिया सर। Consider the process A to B. A to B is an isothermal expansion, which means temperature is constant along AB. A to B. तो हम लोग क्या कर रहे हैं? वो जो गैस है, वो गैस को हम लोग isothermally expand कर रहे हैं, reversible isothermal expansion at temperature T1. उसके बाद क्या कर रहे हैं? उसी गैस को हम लोग एडियाबेटिकली एक्सपांड कर रहे हैं बी टू सी। सो बी टू सी में एडियाबेटिक है तो फिर से एक्सपेंशन हो रहा है, एडियाबेटिक एक्सपेंशन। देन आइसोथर्मल कंप्रेशन इज हैपनिंग फ्रॉम सी टू डी। आइसोथर्मल कंप्रेशन इज हैपनिंग फ्रॉम सी टू डी and then adiabatic compression is happening from D to A. इसीलिए इसको एक साइकिल बोलते हैं, बिकॉज वापस आप A तक ही आ गए, मतलब वापस आपका प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर, वापस सब कुछ आपका D से आप A तक आ गए, जैसे A में शुरुआत में थे। So this is the diagram that you have to know. You have to know the states and also you have to know the four processes. Which are the four processes? These are the four processes. All four are reversible processes. Isothermal expansion, adiabatic expansion, isothermal compression, and adiabatic compression. ऐसा है। Okay. इसके लिए स्टेट्स को देखो, स्टेट ए, स्टेट बी, स्टेट सी, स्टेट डी। नाउ सी टेम्परेचर इज कांस्टेंट फ्रॉम ए टू बी। इसके लिए मैंने दोनों कई स्टेट ए और स्टेट बी में टी वन टेम्परेचर माना है। एंड सिमिलरली सी टू डी इज अगेन आइसोथर्मल, सो सी और डी पे वापस टेम्परेचर टी टू माना है मैंने। टी वन इज वॉट? टी वन इज टेम्परेचर ऑफ सोर्स। What is source? Source is a thermal reservoir from which the gas is taking the heat. Source is a thermal reservoir from which the ideal gas is taking the heat. And what is sink? Sink is a thermal reservoir to which the ideal gas is rejecting the heat. तो हम लोग ये देख रहे हैं कि जो हीट अब्सॉर्ब हुआ गैस में, जो अब्सॉर्ब किया सोर्स से, और जो हीट गैस ने रिलीज किया सिंक को, उसमें क्या डिफरेंस है, और मतलब कितना वर्क हो रहा है और कितना हीट सिंक को रिलीज कर रहा है, तो मैक्सिमम कितना वर्क कर पा रहे हैं वही हम लोग देख रहे हैं। सो द स्कीमेटिक डायग्राम इज दिस, सो दैट इट इज बेटर फॉर यू टू अंडरस्टैंड, इजियर नाउ। तो ये आपका स्कीमेटिक डायग्राम है। नाउ टेल मी वन थिंग, व्हाट विल बी द साइन ऑफ क्यू वन, पॉजिटिव और नेगेटिव? पॉजिटिव।
पॉजिटिव Q1 will be positive. Why? Because it is heat absorbed by the ideal gas. What will be the sign of Q2? Negative. Q2 will be negative. That is the heat released by the ideal gas. So it will be having a negative sign. Now tell me one thing. If I want to write the formula of work done, I mean, only in this case. So can I say that the net work done in this process, but the pure process ke cycle mein, can I say the work done will be equal to Q1 plus Q2 along with the signs? Matlab ye Q1 plus Q2 hai. Matlab agar Q1 ka value, for example, mano hai 100, so I will write plus 100. अगर Q2 का वैल्यू है -50, सो आई विल राइट प्लस -50. करेक्ट. सो द वर्क डन विल बी 100 -50, दैट इज 50. तो ये Q1 प्लस Q2 मतलब क्या है? अलोंग विद देयर रेस्पेक्टिव साइंस. तो Q2 को साइन नेगेटिव डाल के करना है. और कैन आई से वर्क डन विल बी इक्वल टू मॉड ऑफ Q1 माइनस मॉड ऑफ Q2? ये बोल सकते हैं, क्योंकि मॉड ऑफ क्यू वन सबसे ज्यादा रहेगा ना, वो ले रहे हैं ना, फिर उसी को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं वर्क और हीट में. सो डब्ल्यू विल बी इक्वल टू मॉड ऑफ क्यू वन माइनस मॉड ऑफ Q2. कैन आई से दिस? एनी डाउट इन दिस पार्ट? ओके, ऑलराइट. तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट था. अभी एक टर्म आती है एफिशिएंसी. एफिशिएंसी को ऐसे लिखते हैं, दिस कॉल्ड ईटा, जैसे अल्फा बीटा थीटा, वैसे इसको बोलते हैं ईटा. ओके, क्या बोलते हैं? ईटा. एक एन लिखोगे और उसको ऐसे नीचे से खींच दोगे, इसको बोलते हैं ईटा एफिशिएंसी. एफिशिएंसी इज गिवन बाय वर्क डन, वर्क आउटपुट बाय वर्क इनपुट. यस, दैट इज वर्क डन अपॉन Q1. What is Q1? The energy that it had absorbed. So W upon Q1 is called efficiency. तो भाई इसी चीज बतानी चाहिए. बाकी तो ठीक है, derivation आप समझ सकते हो. Derivation is not required for your syllabus. It is just given to you for you to understand. If you want to know, you can know. If you don't want to go through it, don't go through it. मैंने दे दिया है ताकि अगर किसी को करना है तो कर सकता है. But this is not required. जो required है वो ये diagram required है बस. Q1 Q2 का मतलब बताना चाहिए, T1 T2 का मतलब बताना चाहिए, ठीक है? A2 भी isothermal process है, ये बताना चाहिए. B2C क्या है? B2C adiabatic है. C2D isothermal है और D2A वापस adiabatic है. तो ये बताना चाहिए कि कौन कौन सा isothermal है, कौन कौन सा adiabatic है. I have written the equations for reversible processes. जैसे work done के लिए reversible isothermal process का जो formula होता है, work done का वो लिखा है. Adiabatic के लिए you know that PV to the power of gamma is constant. तो वो सब लिखा है मैंने. बस वही है. इसको बस मैंने multiply किया है, यहाँ पे simplify किया है. Okay? Derivation करने के लिए. You don't need to know. Just I'm showing you if you want to know. ये बताना चाहिए फिर से W is equal to Q1 plus Q2. ब्रैकेट में लिखना पड़ेगा Q1 is positive and Q2 is negative. अगर मैग्नीट्यूड ले रहे हैं तो then I told you then W will be equal to mod of Q1 minus mod of Q2. So efficiency is W by Q1. डाल देंगे W का वैल्यू तो ये आ जाएगा. फाइनली आपको जो पता होना चाहिए दैट इज ओनली दिस मच. इसलिए मैंने लिख दिया है लर्न द रिजल्ट्स बिलो. मतलब ये पता होना चाहिए. यू हैव टू नो दिस रिजल्ट एट द एंड. डेरिवेशन इज नॉट रिक्वायर्ड.
इसके लिए मैंने बोल दिया लर्न द रिजल्ट्स यू नो लेट्स डू अ क्वेश्चन इट विल बी क्लियर देन ये क्वेश्चन है efficiency is given as 1/6 also they have said on decreasing the temperature of the sink by 65 kelvin the efficiency becomes 1/3 find the temperatures of the source and sink so case 1 and case 2 can be made in the first case I'll write this is case 1 1/6 दिया है ना एफिशिएंसी तो केस 1 हो गया और केस 2 क्या बोला एफिशिएंसी का वैल्यू 1/3 हो गया है व्हेन द टेंपरेचर ऑफ द सिंक वाज डिक्रीज्ड बाय 65 केल्विन सो द न्यू वैल्यू ऑफ टेंपरेचर ऑफ सिंक विल बी T2 - 65 लुक एट द क्वेश्चन यहां पे बोला है ऑन डिक्रीजिंग द टेंपरेचर ऑफ द सिंक बाय 65 केल्विन यानी टेंपरेचर सिंक का आपने कम कर दिया है 65 केल्विन से ऐसा हो जाएगा हम सॉल्विंग दिस आ जाएगा ऐसा फाइनली ये आ जाएगा T1 एंड T2 के वैल्यूज आ जाएंगे राइट तो वही पूछा था आपको ये मोर देन सफिशिएंट है केमिस्ट्री के लिए You just need to know the formulae that is these results. That's all. With this, we complete our second law of thermodynamics. Okay, thermochemistry का भी थोड़ा सा part मैंने चालू किया था, जैसे reaction के बारे में बताया था. Next lecture में we will start with official thermochemistry. तो thermodynamics खत्म हो गया आज, thermochemistry चालू होगा next lecture. थर्मोकेमिस्ट्री का कौन सा चैप्टर हुआ थर्मोकेमिस्ट्री इज अ पार्ट ऑफ दिस चैप्टर ओनली चैप्टर खत्म नहीं हुआ सर इसी मतलब थर्मोडायनेमिक्स से बात कौन सा चैप्टर हां इसके बाद कौन सा चैप्टर लेना है आई रियली डोंट नो आफ्टर स्पीक टू बिनानी सर बिकॉज़ हमको दोनों को मिलके डिसाइड करना पड़ता है ना कि कौन सा चैप्टर लिया जाएगा